बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं चीमा फूड सीक्रेट्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लेकर आई हूँ मैंगो आइसक्रीम कस्टर्ड की रेसिपी, जिसके लिए मुझे चाहिए होगा दूध, मैंगो और कस्टर्ड। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो जल्द से जल्द मिल सके। चलिए मैं इसे बनाती हूँ। कढ़ाई को मैंने चूल्हे पर चढ़ा दिया। मैं डालूँगी इसमें दूध। अब मैं डालूँगी इसमें चीनी। आप देख सकते हैं दूध में उबाल आ चुका है। मैं डालूँगी इसमें कस्टर्ड। साथ में हमने चम्मच चलाते जाना है। अब मैं इसे ठंडा होने दूँगी तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। जब तक कस्टर्ड ठंडा हो तब तक मैं मैंगो को काट लूँगी। अब मैं एक जूसर ब्लेंडर में मैंगो को डाल दूँगी। मैंगो को अच्छे तरीके से ब्लेंड कर लिया है। अब मैं इसे बर्तन में निकाल लूँगी। मैंने एक बाउल में कस्टर्ड निकाल लिया। मैं इसके ऊपर ही मैंगो डाल दूँगी। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लेना। इस पेस्ट को दोबारा एक ब्लेंडर में डाल लूँगी। अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लूँगी। अब मैं इसके ऊपर मैंगो डाल दूँगी। अब मैं इसे हल्का सा मिक्स कर लूँगी। अब मैं इसे तकरीबन 5 से 6 घंटे के लिए रख दूँगी फ्रीज़र में। आप देख सकते हैं मैंने इसे तकरीबन 5 घंटे के लिए फ्रिज में रखा था और अच्छे तरीके से फ्रीज़ हो चुकी है। अब मैं करती हूँ इसे डिश आउट। आप देख सकते हैं हमारी होममेड मैंगो आइसक्रीम बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बनानी कितनी आसान भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाया करें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो जल्द से जल्द मिल सके। अल्लाह हाफिज़।